ये देखें दोस्तों, सिटी GM है, ये 2018 मॉडल है ये। इसमें ना ये मीटर की लाइटें वगैरह नहीं आ रही थी ना, तो हमने वायरिंग वगैरह चेक किए तो इसमें जो है ना पहले हमने ये डायरेक्ट किया है, ये अपना मोबिलाइज़र का जो होता है चाबी वाला मोबिलाइज़र का, उसको हमने डायरेक्ट किया, लेकिन फिर भी गाड़ी नहीं चली, ये रास्ते में गाड़ी बंद थी। तो हमने जब वायरिंग चेक की है तो इसमें जो है ना ये एक रिले देखें ये लगी हुई है, इसकी मोबिलाइज़र वाली, एक ये और एक ये है। तो इसकी जो है ना ये वायरिंग वगैरह में कुछ मसला था, हीट हो गई थी तारें ना, तारें जल गई थी, ये देखें ये जल गई थी। तो हमने इसको जो है ना ख़त्म कर दिया ये कचरा वगैरह ना। तो अब देखें ये हमने लगाई है वायरिंग, ये देखें, ये देख सकते हैं ये येलो कलर की जो तार है ना ये वाली, ये जल गई थी। यहाँ पे एक ये रिले लगी हुई थी ना यहाँ पे, तो ये हमने तार बिल्कुल डाल के ना अब फिट कर दी। अब ये भी देखें ये भी कटी हुई थी तार, हालांकि लगी हुई है लेकिन वो जल के ना इसके साथ ही हल्की सी एक तार बस लगी हुई थी बस, इसको भी हमने सही कर दी है। और इंशाल्लाह ताला हम इसको टेप करेंगे, टेप करके हम स्टार्ट करेंगे और इंशाल्लाह ताला गाड़ी ओके हो जाएगी, फिर हम आपको दिखाएंगे इंशाल्लाह ताला। ये देख सकते हैं सिटी GM 2018 मॉडल है ये देखें हम इसको ना अब फाइनल कर दिए हमने, ये देख सकते हैं अभी फिटिंग हो गई है माशाल्लाह। अभी ये कवर वगैरह लगा रहे हैं, फिटिंग कर रहे हैं। तो ये देखें हमने अब स्विच ऑन किया है, ये देख सकते हैं स्विच ऑन है। अब ये मोबिलाइज़र है, ये देखें ये साथ लगाया और ये मीटर की लाइटें आ गई, ये देख सकते हैं अब लाइटें आ रही हैं, ये देख सकते हैं अब गाड़ी भी स्टार्ट होगी इंशाल्लाह। ये देख सकते हैं लाइटें वगैरह आ रही हैं, अब ये फिटिंग करेंगे इंशाल्लाह ताला। अगर हमारी वीडियो पर नए हैं तो प्लीज़ हमारी वीडियो को लाइक शेयर फॉलो ज़रूर करें, ताकि ऐसी इन्फॉर्मेशन वाली वीडियो सबसे पहले आपको पहुंचे। अगर आपने कोई इन्फॉर्मेशन लेनी हो तो हमसे रब्ता करके पूछ सकते हैं कॉल करके। कोई भी ऐसी गाड़ी हो, BM मर्सिडीज़ हो, रेंज रोवर ऑडी हो, लैम्बोर्गिनी, कोई भी ऐसी गाड़ी हो आप मालूमात ले सकते हैं कॉल करके। इंशाल्लाह ताला हम सब गाड़ियों का काम करते हैं। ये सिटी GM 2018 मॉडल है ये। ले भाई देखें अब ये माशाल्लाह अब गाड़ी स्विच ऑन है, ठीक है, अब स्टार्ट करने लगे हैं। ये देखें गाड़ी अब स्टार्ट है अल्हम्दुलिल्लाह। ये देखें सिटी 2018 मॉडल है ये। इसकी वायरिंग वगैरह का मसला था वो अल्हम्दुलिल्लाह हमने मुकम्मल कर दिया, फिट कर दी गाड़ी इंशाल्लाह। अब स्टार्ट हो गई गाड़ी, ओके हो गई।